I hope you know me. In case you don't, my name is Jasveer Singh and welcome to my YouTube channel. In this video, we are going to talk about reading, academic reading. ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਦੇਖ ਹੀ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਆਈਲੈਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਕੈਡਮਿਕ ਰੀਡਿੰਗ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟਰਗਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਰੀਜਨਸ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਮੇਜਰ ਦੋ ਕੌਜ਼ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੰਨਾ ਮੈਂ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਰਿਆ ਹੈਗਾ ਅਕੈਡਮਿਕ ਰੀਡਿੰਗ ਨੂੰ ਆਈਦਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਵੀਕ ਆ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀਕ ਆ ਉਹ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਆ ਉਹਨੂੰ ਟਰਾਂਸਲੇਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੇਸਿਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਹੱਦ ਤੱਕ ਸਹੀ ਆ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੈਕਨੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਕੁਐਸਚਨਸ ਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨਸ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੋਕਸ ਕਰਦੇ ਆ ਕੀਵਰਡਸ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਲਾਈ ਕਰਦੇ ਆ ਰਾਦਰ ਦੈਨ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪੈਸੇਜ ਨੂੰ ਥੋਰਲੀ ਰੀਡ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਦੋ ਮੇਜਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦੂਸਰੀ ਟੈਕਨੀਕ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਵੈਸੇ ਮੈਂ 1-to-1 ਰੀਡਿੰਗ ਦੀ ਕਲਾਸ ਲੈਂਦਾ ਹੈਗਾ ਬੱਚੇ ਦੀ ਔਨਲਾਈਨ ਕਲਾਸ ਹੈਗੀ ਆ 1-to-1 ਅਤੇ ਉਸ 1-to-1 ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਐਟਲੀਸਟ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤੇਰਾ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਟੈਕਨੀਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਇੰਟਰਸਟਡ ਯੂ ਕੈਨ ਆਸਕ ਫਾਰ 1-to-1 ਰੀਡਿੰਗ ਕਲਾਸ ਅਤੇ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਨੈਕਸਟ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਇਜ਼ ਫਾਰ ਦ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਲਈ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੈਂਬਰਿਜ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਬੁੱਕਲੈਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਅਤੇ ਫਿਲ ਇਨ ਦੀ ਬਲੈਂਕਸ ਅਤੇ ਪੈਸੇਜਿਸ ਹੈਗੇ ਆ ਮੈਨੇ ਕੈਂਬਰਿਜ ਦੀਆਂ ਬੁੱਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਰੀਡਿੰਗ ਬੂਸਟਰ 1 ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਰੀਡਿੰਗ ਬੂਸਟਰ 1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ ਸੇਮ ਟਾਈਪ ਦੇ ਪੈਸੇ ਚੱਕਿਆ ਸੇਮ ਟਾਈਪ ਆਈ ਮੀਨ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਨੋਟ ਗਿਵਨ ਅਤੇ ਫਿਲ ਇਨ ਦੀ ਬਲੈਂਕਸ ਹੋਵੇ 10 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 8 ਵਾਰ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਪੈਸੇ ਵਿੱਚ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਨੋਟ ਗਿਵਨ ਅਤੇ ਫਿਲ ਇਨ ਦੀ ਬਲੈਂਕਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 5 ਪੈਸੇ ਉਸ ਸੇਮ ਪੈਟਰਨ ਦੇ ਚੱਕੇ ਹੈਗੇ ਆ ਅਤੇ ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਪੈਸੇ ਦੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸੈਂਟੈਂਸ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰਿਆ ਪੂਰੇ ਪੈਸੇਜ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬੱਚਾ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਬੱਚਾ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪ ਉਸ ਸੈਂਟੈਂਸ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬਣਾਵੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਉਸ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸਨੂੰ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਲਰਨ ਹੋਊਗਾ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਕਿ ਉਹਦੀ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਟਰਾਂਸਲੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਸੈਕਿੰਡਲੀ ਵੋਕੈਬ ਲਰਨ ਹੋਊਗੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਪੈਸੇ ਪੜ੍ਹੋਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਤੁਹਾਡੀ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਐਡ ਹੋਣੀ ਜਾਣੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਦੀ ਲਿਸਟ ਬਣਾਉਂਦੇ ਜਾਓ ਅਤੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਉਹਨੂੰ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਜਾਓ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੇ ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬਣਾ ਲਈ ਹੈਗੀ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੂੰ ਅਟੈਂਪਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ ਟਾਈਮਰ ਲਗਾਓ 25 ਮਿੰਟ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਦਿਓ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਦਿਓ ਅਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈਗੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਸ਼ਚਨ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰਨੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਰੀਡ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਰੀਡ ਕਰਨਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਰੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਅਤੇ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਕੋਰ ਆਊਗਾ ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਬਿਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਸ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਦੀ PDF ਫਾਈਲ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਮੈਂ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਬਿਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਲਿੰਕ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਦੂੰਗਾ ਜਾਂ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਲਿੰਕ ਹੋਊਗਾ ਤੁਸੀਂ ਉਸ PDF ਫਾਈਲ ਨੂੰ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰਿੰਟ ਆਊਟ ਕਢਵਾ ਲਓ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਕਰੋ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਸਾਰੀ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋ ਗਈ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਉਹਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੈਚ ਮੇਰਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਆ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਆਈਲਟਸ ਬੈਚ ਹੈਗਾ ਉਹ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਬੈਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਬੱਚੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕਈ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਸਕੋਰ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀਕ ਸੀ ਉਹ ਜਦੋਂ ਇਹ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਕਰੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਨਸਰ ਲੱਭਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ ਤਾਂ 13 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੋਰ ਦੈਨ 10 ਸਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਆਫਟਰ ਡੂਇੰਗ 5 ਪੈਸੇਜਿਸ 5 ਪੈਸੇਜ ਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨੈਕਸਟ ਪੈਸੇਜ ਨੂੰ ਟਰਾਈ ਕਰਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਅੱਛਾ ਸਕੋਰ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੋ ਤਾਂ ਬੇਸਿਕਸ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਰੀਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਸਕੋਰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ੋਰਟਕੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਦੇਖਦਾ ਹੈਗਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ
बहुत ही मिसगाइड कराया जा रहा हैगा। यूट्यूब ते लोग वीडियोस पा देंदे हैगे कि तुसी वीडियो देखो जी, थोड़े 5 तो 7 बैन हो जाणगे, 5 तो 9 बैन हो जाणगे। पर प्लीज, इफ यू आर स्ट्रगलिंग विद 5 बैंड, छोटे रीडिंग जो 5 बैंड नहीं आ रहे, 5 तो भी थले आ, 5.5 स्टक हो, तुसी मैनू अपने दिल ते हाथ रख के दसो कि सानू 9 बैंड चाहिए रीडिंग विचों या 7 चाहिए आ। अज सानू रीडिंग में सिर्फ 6 बैंड लोड आ, 6.5 की लोड आ। सो उस चीज़ ते पहुंचने लिए, अद्धा बैंड इंप्रूव करने लिए सानू फाउंडेशन जो बेसिक इंग्लिश हैगी उत्ते काम करना चाहिए, रादर दैन किसी शॉर्टकट पिछे भजन का या कोई की वर्ड्स ते रिलाई करन दा। की वर्ड वीक स्टूडेंट लिए ज़्यादा यूजफुल नहीं है, वो तुक्का हैगा, समटाइम्स काम कर जे, सम मेजोरिटी ऑफ द टाइम की वर्ड्स काम नहीं कर दे। सो लेट्स स्टार्ट विद अवर पैसेज। सो इस पैसेज नूं पहला आप मैं एक लाइन की ट्रांसलेशन करदा, उस तो बाद जो मैं सू प्रोसीजर समझाया हैगा, फिर तुसी खुद ये क्वेश्चन फाइंड आउट करने की कोशिश करनी हैगी है। हाँ जी, कैम्ब्रिज 15, टेस्ट नंबर 3, पैसे नंबर 1। हैनरी मोरे, हैनरी मोरे किसी बंदे का नाम हैगा। द ब्रिटिश स्कल्पचर हैनरी मोरे, पहले मैं ये पढ़ रहे हैगा स्टार्टिंग। द ब्रिटिश स्कल्पचर हैनरी मोरे वॉज अ लीडिंग फिगर इन द 20th सेंचुरी आर्ट वर्ल्ड। स्कल्पचर, स्कल्पचर वो हुंदा जिहड़ा मूर्तियां बनाउंदा हुंदा, स्कल्पचर, स्कल्पटर भी हो सकता, स्कल्पटर, टर टी की आवाज़ आ रही है, स्कल्पटर। द ब्रिटिश स्कल्पटर हैनरी मोरे वॉज अ लीडिंग फिगर। लीडिंग फिगर अपना जिमें अमिताभ बच्चन आ, वो जरा एक्टर एक लीडिंग फिगर आ, यानी कि तुम ए कह लो भी काफ़ी बंदों सब तो फेमस फिर आप कह सकते, काफ़ी फेमस बंदों जो सब तो फेमस है, लीडिंग फिगर, लीड करना, सब तो अगे रहना। फिगर मतलब आपां एक तरह किसी दे फिगर, आपां एक तरह किसी दे दे वैसे तो फिगर का मतलब नंबर हुंदा, लीडिंग फिगर, लीडिंग पर्सनैलिटी आपां इस तरह बोल सकते हैं इन्हों। ओके, सो हुण आपां पैसे दी इहदी पंजाबी की हैगी आ कि ब्रिटिश स्कल्पचर हैनरी मोरे वॉज अ लीडिंग फिगर, जिहड़ा यानी कि ब्रिटिश स्कल्पचर हैनरी मोरे सी वो एक लीडिंग फिगर सी, जो यानी कि बहुत ही ज़्यादा ग्रेट पर्सनैलिटी सी इन 20th सेंचुरी आर्ट वर्ल्ड। आर्ट वर्ल्ड, आर्ट वर्ल्ड जो आर्ट आर्ट हो रहा सी, आर्ट की दुनिया के विच उहदा बहुत वड्डा नाम सी हैनरी मोरे। हुण आपां पैसे दी पंजाबी पढ़नी स्टार्ट करते हैं, करनी स्टार्ट करते हैं। हैनरी मोरे वॉज बॉर्न इन कैसलफोर्ड, जिहड़ा हैनरी मोरे सी वो कैसलफोर्ड विच पैदा होया सी। हुण कैसलफोर्ड की आ, अ स्माल टाउन नियर लीड्स इन द नॉर्थ ऑफ इंग्लैंड। जिहड़ा कैसलफोर्ड एक स्माल टाउन आ, नियर लीड्स, लीड्स किसी टाउन का नाम आ, इन द नॉर्थ ऑफ इंग्लैंड, नॉर्थ इंग्लैंड के नॉर्थ के विच हैगा है। ही वॉज द 7th चाइल्ड ऑफ, he was the seventh child of Raymond Moray and his wife Mary Baker. Mary Baker ਦਾ ਤੇ Henry Moray ਦਾ ਇਹ 7ਵਾਂ ਬੱਚਾ ਸੀ। he was the 7th child of Raymond Moray and his wife Mary Baker। ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਟੈਂਸ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਰੀ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਟੈਂਸ ਕਰਿਆ ਸੀ, ਪਾਸਟ, ਪਾਸਟ ਟੈਂਸ ਕਰਿਆ ਸੀ ਵਿਦਆਊਟ ਵਰਬ, ਉਹਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇਖੋ, ਹੀ ਆ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਵਾਜ਼ ਆਇਆ, ਇਹ 'ਚ ਮੇਨ ਵਰਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਵਾਜ਼ ਦਾ 7th ਚਾਈਲਡ ਆਫ ਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, 7ਵਾਂ ਬੱਚਾ ਸੀ ਉਹ। ਹੀ ਸਟੱਡੀਡ ਐਟ ਕੈਸਲਫੋਰਡ ਗ੍ਰਾਮਰ, ਹੀ ਸਟੱਡੀਡ ਐਟ ਕੈਸਲਫੋਰਡ, ਹੀ ਸਟੱਡੀਡ ਐਟ ਕੈਸਲਫੋਰਡ ਗ੍ਰਾਮਰ ਸਕੂਲ ਫਰੋਮ 1909 ਟੂ 1915। ਉਹ ਕੈਸਲਫੋਰਡ ਸਕੂਲ, ਗ੍ਰਾਮਰ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕੁਛ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਲਈ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਇਰ ਮੈਨਸ਼ਨ ਕਰਿਆ 1909 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 1915 ਤੱਕ। ਵੇਅਰ ਹਿਜ਼ ਅਰਲੀ ਇੰਟਰਸਟ ਇਨ ਆਰਟ ਵਾਜ਼ ਐਨਕਰੇਜਡ ਬਾਏ ਹਿਜ਼ ਟੀਚਰ ਐਲਿਸ ਗੋਸਟਿਕ।
वेयर मतलब जिथे जिथे मतलब इस स्कूल की गल हो रही हैगी है, स्कूल की गल हो रही हैगी है, वेयर हिज अर्ली इंटरस्ट इन आर्ट, हिज अर्ली इंटरस्ट इन आर्ट, जो दा पहला इंटरस्ट सी आर्ट दे विच, वॉज एनकरेज, एनकरेज हुंदा हौसला देना, वॉज एनकरेज बाय हिज टीचर, जो दा इंटरस्ट सी उन्हों यानी कि हौसला दिता उदे टीचर ने, उदा नाम सी एलिस गोस्टिक। फिर नेक्स्ट लाइन ते आने हैं, आफ्टर लीविंग स्कूल, स्कूल छड़न तो बाद मोरे होप्ड टू बिकम अ स्कल्पचर, स्कल्पटर, मोरे नू उम्मीद सी कि वो स्कल्पचर बनेगा, होप्ड, होप हुंदी है उम्मीद, उन्हें होप करी सी कि वो स्कल्पचर बनेगा, बट इंस्टेड ही कंप्लाइड, कंप्लाइड, ही कंप्लाइड, बट इंस्टेड ही कंप्लाइड विद हिज फादर्स विश दैट ही ट्रेन एज अ स्कूल टीचर। मैं शुरू तो पढ़ता, आफ्टर लीविंग स्कूल, आफ्टर लीविंग स्कूल मोरे होप्ड टू बिकम अ स्कल्पचर, स्कल्पटर, स्कल्पटर बन दा, पूरा पढ़ दो एक बार, आफ्टर लीविंग स्कूल मोरे होप्ड टू बिकम अ स्कल्पटर, बट इंस्टेड ही कंप्लाइड, कंप्लाइड, इन ध्यान नाल पढ़ना, कंप्लाइड विद हिज फादर्स विश दैट ही ट्रेन, ट्रेन एज अ, दैट ही ट्रेन एज अ स्कूल टीचर। स्कूल छड़न तो बाद मोरे होप टू बिकम अ स्कल्पटर, तो मोरे होप कर रहा है कि वह स्कल्पटर बनेगा, बट इंस्टेड, पर इसकी बजाय, इंस्टेड हों इस बजाय ही कंप्लाइड, कंप्लाइड, कंप्लाइड हों फॉलो करना, कंप्लाइड, ध्यान नाल देखियो, उन्होंने फर्स्ट फॉर्म है यदि हैगी है कंप्लाई, कंप्लाई का मतलब हों फॉलो करना, ही कंप्लाई, ही कंप्लाइड विद हिज फादरस विश, उन्हें अपनी फादर की विश न फॉलो कर, विश की सी दैट ही, ये दैट बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये दैट उदी विश सी के विश सी, उदी ते एडजेक्टिव क्लॉज लगी है, ये जरा दैट है इस विश नू डिफाइन कर रहा, दैट ही ट्रेन एज अ स्कूल टीचर, कि वो स्कूल टीचर की ट्रेनिंग लेवे हो, ही हैड टू अबंडन हिज ट्रेनिंग इन 1970, ही हैड टू, हूँ आप कहने ही हैव टू, हैव टू आप उदो लाने जो अपन मजबूरी हो, जिमें यू हैव टू वर्क हार्ड, तेनों मेहनत करनी हो पेगी, होर कोई हल नहीं है, यू हैड टू वर्क हार्ड, तेनों मेहनत करनी पैनी सी, जदों पास्ट दे चले जाने फिर हैव टू जगह पर की बन जाता है, हैड टू बन जाता, यू हैड टू वर्क हार्ड, इतने की सी ही हैड टू अबेंडन, अबेंडन हों त्यागना, ही हैड टू अबेंडन हिज ट्रेनिंग इन 1917, उन्होंने अपनी ट्रेनिंग त्यागनी पई सी, ट्रेनिंग केड़ी, स्कूल टीचर वाली, वैन ही वॉज सेंड टू फ्रांस टू फाइट इन द फर्स्ट वर्ल्ड वार, जदों उन्हों भेजा गया, ही वॉज सेंट, ये पैसिव विच लिखा गया है, ही वॉज सेंट, उन्होंने भेजा गया टू फ्रांस टू फाइट इन द फर्स्ट वर्ल्ड वार, फर्स्ट वर्ल्ड वार दे विच, ओ फाइट दे विच उन्होंने भेजा गया। आफ्टर द वॉर मोरे इनरोल्ड, अगला पैरा पढ़ते हैं जी, आफ्टर द वॉर मोरे इनरोल्ड एट द लीड्स स्कूल ऑफ आर्ट वेयर ही स्टडीड फॉर 2 ईयर्स, लड़ाई तो बाद, आफ्टर द वॉर मोरे इनरोल्ड, इनरोल्ड उन्हें एडमिशन लेनी एट द लीड्स स्कूल ऑफ आर्ट, द लीड्स स्कूल ऑफ आर्ट विच उन्हें एडमिशन लेती, वेयर मतलब जिथे ही स्टडीड फॉर 2 ईयर, जिथे वो 2 साल लिए पढ़िया, इन हिज फर्स्ट ईयर ही स्पेंट मोस्ट ऑफ हिज टाइम ड्राइंग, जिहड़ा यानी कि उन्हें पहले साल में अपना ज़्यादातर टाइम स्पेंड करे ड्राइंग के उत्ते, ही स्पेंट मोस्ट ऑफ हिज टाइम ड्राइंग, ड्राइंग दे विच उन्हें अपना टाइम स्पेंड करे, ऑल्दो ही वॉन्टड टू स्टडी स्कल्पचर, स्कल्पचर,
No teacher was appointed until his second year. Until his second year. Although he wanted to study sculpture, यानी कि भावें के ऑल्दो की पंजाबी होंगी भावें के ही वॉन्टड टू स्टडी स्कल्पचर, स्कल्पचर पढ़ना चाहता सी। स्कल्पचर होंगे आ कि जी मूर्तियां बनाने की कला हैगी वो सीखनी चाहता सी। ऑल्दो ही वॉन्टड टू स्टडी स्कल्पचर, नो टीचर वॉज अपॉइंटड, कोई भी टीचर अपॉइंट नहीं सी कीता गया अंटिल हिज सैकेंड ईयर, वो सैकेंड ईयर तक, अंटिल होंगे तक, वो सैकेंड ईयर तक कोई भी टीचर उत्थे अपॉइंट नहीं सी कीता गया। एट द एंड ऑफ दैट ईयर, उस साल के एंड दे विच ही पास्ड द स्कल्पचर एग्जामीनेशन, उन्हें स्कल्पचर एग्जामीनेशन पास कर लिया। एंड वॉज अवार्डड एज स्कॉलरशिप टू रॉयल कॉलेज ऑफ आर्ट इन लंडन। एट द पूरा पूरा सेंटेंस पढ़न दो मैनू, फिर पंजाबी बनावेंगे जी आप। ये वाला सेंटेंस पढ़ रहे हैं हमें। एट द एंड ऑफ दैट ईयर ही पास्ड द स्कल्पचर एग्जामिनेशन एंड वॉज अवार्डड अ स्कॉलरशिप टू द रॉयल कॉलेज ऑफ आर्ट इन लंडन। एट द एंड ऑफ दैट ईयर, यानी कि सैकेंड ईयर के एंड तक ही पास्ड द स्कल्पचर एग्जामिनेशन, उन्होंने स्कल्पचर एग्जामिनेशन उन्हें पास कर लिया। एंड ही वॉज, इतों एंड तो बाद फिर क्योंकि ये वॉज तो बाद नवा सेंटेंस स्टार्ट होया, पर ये वॉज की क्योंकि वॉज हैल्पिंग वर्ब है, सब्जेक्ट तो कोई होगा तो सब्जेक्ट ही है हूँ। एंड ही वॉज अवार्डड, इतने एंड तो बाद यानी कि ही होना चाहिए सी, उन्होंने कॉमन कटता हो। ही वॉज अवार्डड अ स्कॉलरशिप टू रॉयल कॉलेज ऑफ आर्ट इन लंडन, तो उन्होंने स्कॉलरशिप दिती गई रॉयल कॉलेज ऑफ आर्ट इन लंडन। इन सितंबर 1921 ही मूव्ड टू लंडन एंड बिगेन 3 ईयर्स ऑफ एडवांस स्टडी इन स्कल्पचर। तो सितंबर के 1921 के ही मूव्ड टू लंडन, और लंडन चला गया टू बिगैन 3 ईयर्स ऑफ एडवांस स्टडी इन स्कल्पचर। तो उन्हें उत्थे जाके 3 सालों की एडवांस स्टडी ऑफ स्कल्पचर की। अगला पैरा कर दें, थर्ड पैसेज। अलोंगसाइड द इंस्ट्रक्शन ही रिसीव्ड एट द रॉयल कॉलेज, मोरे विजिटेड मैनी ऑफ द लंडन म्यूजियम्स, पर्टिकुलरली द ब्रिटिश म्यूजियम विच हैड अ वाइड रेंजिंग कलेक्शन ऑफ एंशंट स्कल्पचर। काफ़ी लंबा सेंटेंस थी। Alongside the instructions he received at Royal College, alongside ਹੁੰਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਉਹ ਰਿਸੀਵ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਰਾਇਲ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵੀ, alongside ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਰਿਸੀਵ ਕਰਦਾ, ਹੀ ਰਿਸੀਵ ਟੂ ਅ ਰਾਇਲ ਕਾਲਜ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਸ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਾਇਲ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਮੋਰੇ ਵਿਜਿਟਡ ਮੈਨੀ ਲੰਡਨ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ, ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੰਡਨ ਦੇ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਵਿਜਿਟ ਕਰੇ, ਪਰਟੀਕੁਲਰਲੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਜੋ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਦੇ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਸੀ, ਵਿਚ ਹੈਡ ਅ ਵਾਈਡ ਰੇਂਜਿੰਗ ਕੁਲੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਏਨਸ਼ੀਅੰਟ ਸਕਲਪਚਰ। ਏਨਸ਼ੀਅੰਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਸਕਲਪਚਰ, ਜਿੱਥੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਮੂਰਤੀਆਂ ਸਕਲਪਚਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੂਰਤੀਆਂ। ਵਿਚ ਹੈਡ, ਵਿਚ ਮਤਲਬ, ਵਿਚ ਦਾ ਮਤਲਬ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਰਟੀਕੁਲਰਲੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਵਿੱਚ, ਵਿੱਚ ਹੈਡ ਹੈਡ ਮਤਲਬ ਸੀ, ਹੈਵ ਹੈਡ ਅ ਵਾਈਡ ਰੇਂਜ ਆਫ ਕਲੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਏਨਸ਼ੀਅੰਟ ਸਕਲਪਚਰ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਵਾਈਡ ਰੇਂਜ ਆਫ ਸਕਲਪਚਰ ਸੀ ਉੱਥੇ। ਡਿਊਰਿੰਗ ਦੀਜ ਵਿਜਿਟਸ ਹੀ ਡਿਸਕਵਰਡ ਦ ਪਾਵਰ ਐਂਡ ਬਿਊਟੀ ਆਫ ਏਨਸ਼ੀਅੰਟ ਇਜਿਪਤੀਅਨ ਐਂਡ ਅਫਰੀਕਨ ਸਕਲਪਚਰਸ। ਡਿਊਰਿੰਗ ਦੀਜ ਵਿਜਿਟਸ, ਇਸ ਵਿਜਿਟਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੀ ਡਿਸਕਵਰਡ, ਡਿਸਕਵਰਡ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਖੋਜਣਾ, ਹੀ ਡਿਸਕਵਰਡ ਦ ਪਾਵਰ ਐਂਡ ਬਿਊਟੀ ਆਫ ਏਨਸ਼ੀਅੰਟ, ਏਨਸ਼ੀਅੰਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸ ਕੇ ਹਟਿਆ, ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਇਜਿਪਤੀਅਨ, ਇਜਿਪਤੀਅਨ ਕਿਸੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਇਜਿਪਤੀਅਨ ਇਜਿਪਤ ਕੰਟਰੀ ਤੋਂ, ਇਜਿਪਤੀਅਨ ਐਂਡ ਅਫਰੀਕਨ ਸਕਲਪਚਰ। ਤਾਂ ਇਸ ਵਿਜਿਟ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਾਵਰ ਨੂੰ ਖੋਜ ਕਰੀ, ਪਾਵਰ ਉਹਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਈ, ਬਿਊਟੀ ਆਫ ਏਨਸ਼ੀਅੰਟ ਇਜਿਪਤੀਅਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ
ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਜਿਪਤੀਅਨ ਅਤੇ ਅਫਰੀਕਨ ਸਕਲਪਚਰ ਦੀ ਬਿਊਟੀ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਵਰ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਡਿਸਕਵਰ ਕਰਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ ਕਰਿਆ। ਐਸ ਹੀ ਬਿਕੇਮ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗਲੀ ਇੰਟਰਸਟਡ ਇਨ ਦੀਜ ਪ੍ਰਿਮਿਟਿਵ ਫੋਰਮ ਆਫ ਆਰਟ, ਹੀ ਟਰਨਡ ਅਵੇ ਫਰੋਮ ਯੂਰਪੀਅਨ ਸਕਲਪਚਰ ਟਰਡੀਸ਼ਨ ਯੂਰਪੀਅਨ ਸਕਲਪਚਰ ਟਰਡੀਸ਼ਨ ਐਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਹੀ ਬਿਕੇਮ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗਲੀ ਇੰਟਰਸਟਡ, ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗਲੀ ਹੁੰਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਟਰਸਟਡ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਟਰਸਟਡ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਇਨ ਦੀਜ ਪ੍ਰਿਮਿਟਿਵ ਫੋਰਮਸ। ਪ੍ਰਿਮਿਟਿਵ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਫੋਰਮ ਆਫ ਆਰਟ, ਪੁਰਾਣੇ ਫੋਰਮ ਆਫ ਆਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਟਰਸਟਡ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪੁਰਾਣੇ ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਮ ਕ੍ਰਿਕਟ ਖੇਡ ਰਿਹਾ ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਟਰਸਟਡ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਪ੍ਰਿਮਿਟਿਵ ਫੋਰਮ ਆਫ ਆਰਟ ਵਿੱਚ। ਹੀ ਟਰਨਡ ਅਵੇ, ਹੀ ਟਰਨਡ ਅਵੇ, ਹੀ ਟਰਨਡ ਅਵੇ, ਹੀ ਟਰਨਡ ਅਵੇ ਫਰੋਮ ਇਜਿਪਤੀਅਨ ਸਕਲਪਚਰ ਟਰਡੀਸ਼ਨ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇਜਿਪਤੀਅਨ ਸਕਲਪਚਰ ਟਰਡੀਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹਦਾ ਟਰਨਡ ਅਵੇ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਟਰਡੀਸ਼ਨਲ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੁਰਾਣੇ ਤਰੀਕੇ ਸੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਟਰਡੀਸ਼ਨਲ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਲੋਕ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਯੂਰਪੀਅਨ ਸਕਲਪਚਰ ਟਰਡੀਸ਼ਨ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਆਪਣੇ ਪਹਿਲੇ 3 ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਹੁਣ ਤੱਕ। ਓਕੇ, ਨੈਕਸਟ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਕੈਮ ਆਫਟਰ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟਿੰਗ, ਇੱਥੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਹੈ। ਆਫਟਰ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟਿੰਗ ਮੋਰੇ ਸਪੈਂਟ ਦ ਫਸਟ 6 ਮੰਥਸ ਆਫ 1925 ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਇਨ ਫਰਾਂਸ। ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਆਫਟਰ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟਿੰਗ, ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਯਾਨੀ ਕਿ BA ਜੋ ਵੀ ਉਹਦੀ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਮੋਰੇ ਨੇ ਸਪੈਂਟ ਕਰਿਆ ਦ ਫਸਟ 6 ਮੰਥਸ ਆਫ 1925, 1925 ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਪੈਂਡ ਕਰਿਆ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਟੂ ਫਰਾਂਸ, ਫਰਾਂਸ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਇਨ ਫਰਾਂਸ, ਫਰਾਂਸ ਵਿੱਚ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਕਰਨ 'ਤੇ, ਫਰਾਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੁੰਮਦਾ ਰਿਹਾ ਉਹ। ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਹੀ ਵੈਨ ਹੀ ਵਿਜ਼ਿਟਡ ਦਾ ਟ੍ਰੋਕੈਡਰੀਓ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਇਨ ਪੈਰਿਸ, ਵੈਨ ਹੀ ਵਿਜ਼ਿਟਡ ਦਾ ਟ੍ਰੋਕੈਡਰੀਓ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਇਨ ਪੈਰਿਸ, ਹੀ ਵਾਸ ਇੰਪ੍ਰੈਸਡ ਬਾਏ ਅ ਕਾਸਟ ਆਫ ਮਿਆਨ ਸਕਲਪਚਰ ਆਫ ਦਾ ਰੇਨ ਸਪਿਰਿਟ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਵੈਨ ਹੀ ਵਾਸ ਵਿਜ਼ਿਟਡ ਦਾ ਟ੍ਰੋਕੈਡਰੀਓ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਵਿਜਿਟ ਕਰਿਆ, ਹੀ ਵਾਸ ਇੰਪ੍ਰੈਸਡ, ਉਹ ਇੰਪ੍ਰੈਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੀ ਵਾਸ ਇੰਪ੍ਰੈਸਡ ਬਾਏ, ਕਾਹਦੇ ਨਾਲ ਇੰਪ੍ਰੈਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਬਾਏ ਅ ਕਾਸਟ ਆਫ ਮਿਆਨ ਸਕਲਪਚਰ, ਜਿਹੜਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹ ਇੰਪ੍ਰੈਸ ਹੋਇਆ ਬਾਏ ਅ ਕਾਸਟ ਆਫ ਮਿਆਨ ਸਕਲਪਚਰ, ਮਿਆਨ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਸਕਲਪਚਰ ਹੋ ਗਈ, ਕੋਈ ਮੂਰਤੀ ਸਕਲਪਚਰ, ਸਕਲਪਚਰ ਹਾਂ ਕੋਈ ਸਕਲਪਚਰ, ਕੋਈ ਮਿਆਨ ਮੂਰਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਮਿਆਨ ਦਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰ ਲੱਗਿਆ ਨੀਚੇ ਆ ਕੇ ਦੇਖ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਮਿਆਨ ਬਿਲੋਂਗਿੰਗ ਟੂ ਐਨ ਐਨਸ਼ੀਅੰਟ ਸਿਵਿਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੈਟ ਇਨਹੈਬਿਟਡ ਅ ਪਾਰਟ ਆਫ ਕਰੰਟ ਡੇ ਮੈਕਸੀਕੋ। ਹਾਂ, ਤਾਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹ ਮਿਆਨ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਵੀ ਸਕਲਪਚਰ ਕਾਹਦਾ ਸੀ, ਅ ਕਾਸਟ ਆਫ ਅ ਮਿਆਨ ਸਕਲਪਚਰ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹ ਇੰਪ੍ਰੈਸ ਹੋਇਆ ਬਾਏ ਦਾ ਕਾਸਟ ਆਫ ਮਿਆਨ ਸਕਲਪਚਰ, ਸਕਲਪਚਰ ਆਫ ਕਾਹਦੀ ਸੀ, ਉਹ ਆਫ ਦਾ ਰੇਨ ਸਪਿਰਿਟ, ਰੇਨ ਰੇਨ ਸਪਿਰਿਟ, ਸਪਿਰਿਟ ਵੈਸੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਬੰਦੇ ਜਜ਼ਬੇ ਦੀ, ਰੇਨ ਦਾ ਜੋ ਜਜ਼ਬਾ ਸੀ ਸਪਿਰਿਟ ਦਾ ਉਹ ਮਤਲਬ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਵੈਸੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਰੇਨ ਸਪਿਰਿਟ ਦਾ ਕੋਈ ਸੈਂਸ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਹੀ, ਤਾਂ ਸਪਿਰਿਟ ਦਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਸੈਂਸ ਅਤੇ ਮੀਨਿੰਗ ਬਣਦਾ ਨਹੀਂ, ਆਫ ਦਾ ਰੇਨ ਸਪਿਰਿਟ, ਸਪਿਰਿਟ ਹਾਂ ਲਿਖਿਆ ਸਪਿਰਿਟ ਹੋਇਆ, ਸਪਿਰਿਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਜਜ਼ਬਾ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਜਜ਼ਬੇ ਦੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਖਾਸ ਸੈਂਸ ਬਣ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਸਕਲਪਚਰ ਆਫ ਦਾ ਰੇਨ ਸਪਿਰਿਟ। ਹਾਂ, ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸਪਿਰਿਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ, ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੈਂ। ਹੀ ਵਾਜ਼ ਇੰਪ੍ਰੈਸਡ ਬਾਏ ਅ ਕਾਸਟ ਆਫ ਮਿਆਨ ਸਕਲਪਚਰ ਆਫ ਦਾ ਰੇਨ ਸਪਿਰਿਟ, ਜਾਂ ਰੇਨ ਸਪਿਰਿਟ, ਇਹ ਕੋਈ ਮੂਰਤੀ ਦੇਖ ਕੇ ਆਪਾਂ ਆਈਡੀਆ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਚੈੱਕ ਕਰੀਏ। ਰੇਨ
स्पिरिट नहीं, कुछ ज़्यादा क्लियर नहीं हो रहा रेन स्पिरिट का मतलब की हैगा। अपन रेन स्पिरिट का मीनिंग देख लेने हैं एक बार। आई तो हैगी है थे रेन स्पिरिट मीनिंग, जो कल स्पिरिट का मीनिंग देख लेने हैं। स्पिरिट स्प्रेड द मीनिंग हैगा अ नॉन फिजिकल पार्ट ऑफ अ पर्सन व्हेन इज द सीट ऑफ इमोशन एंड करेक्टर ऑफ द सोयल। ठीक है जी। वी सीक अ हारमोनी बिटवीन बॉडी एंड स्पिरिट। स्पिरिट असल सोल नू कह देंगे, अपनी अंदरूनी सोल नू स्पिरिट कह देंगे। द प्रवेलिंग ऑफ और टिपिकल क्वालिटी मूड और एटीट्यूड ऑफ अ परसन गुड पीरियड ऑफ टाइम। ठीक है जी। कन्वे रैपिडली एंड सीक्रेटली, कन्वे रैपिडली एंड सीक्रेटली, ये हो सकता। पर तो वर्ब का, वर्ब के केस के बीच होंगे स्पिरिट, जो भजना मेरे ख्याल तो स्पिरिट कह देंगे है। स्प्रिंट कहने भी स्प्रिंट पर्टिकुलर वे ऑफ थिंकिंग फीलिंग बिहेवियर स्पेसिफिकली पर्टिकुलर पीपल। नहीं, कुछ खास क्लियर नहीं हो रहा कि रेन स्प्रिंट का मतलब की हैगा। या वैसे जजमे नू स्प्रिंट कहते हैं, स्प्रिट स्प्रिट। चलो फिर देखा जी डिटेल दे विच इस शब्द नू। फिलहाल आप अगे वधदे हैगे, अदरवाइज नहीं बोरिंग हो जाना। ही वॉज इंप्रेस्ड बाय द कास्ट ऑफ मयान स्कल्पचर ऑफ द रेन स्प्रिट। इट वॉज अ मेल, इट वॉज अ मेल, इट वॉज अ मेल रिकलाइनिंग फिगर विच इट्स नीज ड्रॉन अप टूगैदर एंड इट्स हैड इज एट राइट एंगल टू इट्स बॉडी। हूँ वो स्कल्पचर बारे गल कर रहे हैं। इट इज़ अ मेल रिकलाइनिंग फिगर। हूँ रिकलाइनिंग का मतलब भी समझ नहीं आ रहा। रिकलाइनिंग फिगर विद इट्स नीज डाउन अप टूगैदर, जेरिया नीज ने ड्रॉन अप टूगैदर, नीज उपर न चक्के में होंगे, नीज होंगे ने गोडे। एंड इट्स हैड एट अ राइट एंगल टू इट्स बॉडी, जरा यदा हैड आ वो राइट एंगल ते हैगा। राइट एंगल होंगे है 90 डिग्री का एंगल, 90 डिग्री के एंगल के उत्ते हैगा वो बॉडी के नालों। ठीक है जी। ए रीकलाइनिंग फिगर देखना पैना, अ मेल रीकलाइनिंग फिगर। ठीक है, एक बार अपना फिर उत्थे जाना पैना आपू दोबारा तो। ठीक है, रिक्लाइनिंग फिगर, रिक्लाइनिंग का मीनिंग देख रहे हैं की हैगा। रिक्लाइनिंग मीनिंग, लीविंग और लाइंग बैक इन अ रेस्ट पोजिशन विद बैक सपोर्टड, रिकलाइनिंग। ठीक है, जिवें अपने कृष्ण जी बैठे होंगे सी उन्होंने रिकलाइनिंग कह देंगे है। आज मैं कृष्ण जी बैठा सी ना, इनू रिकलाइनिंग बोलते हैं। ये पोजिशन जो आप थिएटर के पाने रिकलाइनिंग। ठीक है, समझ गया मैं हूँ। डेफिनेशन समझ नहीं सौखी, और लाइन पढ़नी सौखी हो जाएगी। सो द क्वेश्चन द स्टेटमेंट वॉज, इट वॉज द मेल रिकलाइनिंग फिगर। एक बंदा यानी कि बैठा हैगा या प्या हैगा या तो ढूला के
विद इट्स नीज ड्रॉन अप टूगैदर, नीज उपर चक्या हुए ने, एंड इट्स हैड एट अ राइट एंगल टू इट्स बॉडी, जो हैड आ राइट एंगल से 90 डिग्री एंगल से है टू इट्स बॉडी, वो बॉडी के नाल। ठीक है जी। मोरे बिकेम फैसीनेटड विद दिस स्टोन स्कल्पचर, फैसीनेट हों इंप्रैस हो जाना। मोरे बिकेम फैसीनेटड विद दिस स्टोन स्कल्पचर, इस स्टोन स्कल्पचर के नालों बहुत फैसीनेट हो गया। विच ही थॉट हैड अ पावर एंड ओरिजिनैलिटी दैट नो अदर स्टोन स्कल्पर पोजेस्ट। पहला पूरा सेंटेंस पढ़ना इतों तो लेके इतने तक। मोरे बिकेम फैसीनेटड विद दिस स्टोन स्कल्पचर विच ही थॉट हैड अ पावर एंड ओरिजिनैलिटी दैट नो अदर स्टोन स्कल्पचर पोजेस्ड पोजेस्ड। हुण मोरे बिकेम फैसीनेटड विद दिस स्टोन स्कल्पचर, तो उस यानी कि क्रेजी हो गया उस स्टोन स्कल्पचर के लिए। इतों जो विच आच की दस रहा है, विच ही थॉट हैड, विच मतलब इस स्कल्पचर की गल कर रहा, विच ही थॉट जो उन्होंने लग्या सोचता सी वो हैड अ पावर, हैड हैव दी सैकेंड फॉर्म यूज करी गई हैड अ पावर, कि जो उन्होंने लग्या कि इस स्कल्पचर को एक पावर आ एक ओरिजिनैलिटी है, ओरिजिनैलिटी होंगी है जी चीज़ ओरिजिनल हो, दैट नो अदर स्टोन स्कल्पचर पोजेसिज, पोजेस्ड पोजेस्ड हों मलकीयत भी उस सोच उन्हें सोचा कि उस स्कल्पचर में एक पावर आ एक ओरिजिनैलिटी है जी किसी होर स्कल्पचर के कोल नहीं हैगी। पोजैशन आप कहने पोजैशन बिलोंगिंग्स उन्होंने पोजेस्ट कहते हैं कि किसी होर उस स्कल्पचर के चीज़ा नहीं सी है। ही हिमसैल्फ स्टार्टड क्रेविंग अ वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स इन स्टोन, ही हिमसैल्फ स्टार्टड क्रेविंग अ वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स इन स्टोन्स इंक्लूडिंग डिपिक्शन ऑफ रिक्लाइनिंग वूमेन मदर एंड चाइल्ड ग्रुप एंड मास्क। हुण उन्हें ही हिमसैल्फ स्टार्टड, वह अपने आप उन्हें स्टार्ट करया, नॉट क्रेविंग, मैं क्रेविंग पढ़ रहा सी, कारविंग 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 हुंदा है जिवें आपां कारविंग अ वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स इन स्टोन, कारविंग ये भी चैक करना पड़ना शब्द, बड़ा नवा शब्द लग रहा है भी। क्रेविंग तो हुंदा आपां कहने यार मैनू मिठा खाने की क्रेविंग हो रही है, मैनू लालसा हो रही है, जी कर रहा मेरा क्रेविंग, वो तो शब्द है नहीं है। एक हुंदा क्रेव कि जिवें मूर्ति पत्थर नूं भन्न के मूर्ति बनाउणा, उन्होंने भी क्रेव कह देंगे, प्रोनंसी हाँ उही चीज़ नूं शायद कह रहे हैं मत्थर पत्थर नूं भन्न के। प्रोनंसीएशन एक बार चैक कर दें पहले यदि कार्विंग कारविंग कारविंग बोलते हैं कारविंग कारविंग एन ऑब्जेक्ट और डिज़ाइन कर्व्ड फ्रॉम अ हार्ड मटीरियल एज एन आर्टिस्टिक वर्क। पत्थर नूं तोड़ के यानी कि उसकी मूर्ति बनाना कारविंग कहते हैं, कारविंग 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 आर साइलेंट है, कारविंग कारविंग बोल रहे हैं। ही हिमसैल्फ स्टार्टड कारविंग अ वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स इन स्टोन, तो यानी कि डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों की यानी कि कारविंग होना मतलब उन्होंने भंदना भन्न के तोड़ भन्न तोड़ करके बना स्टार्ट करता सी। इनकलूडिंग डिपिक्शन, डिपिक्शन होंगे प्रजेंट करना दोहराना, डिपिक्शन डिपिक्शन ऑफ अ रिकलाइनिंग वूमन, वूमन कोई रिलैक्स कर रही है वो होगी, मदर और रिकलाइनिंग मतलब लंबी पई हैगी है, मदर एंड अ चाइल्ड ग्रुप बच्चा तो माँ का ग्रुप्स, तो एंड मास्क तो मास्क मास्क हों मूँह लगाने हैं। अगे चलते हैं जी नैक्सट पैरे उ। मोरे मोरे एक्सैप्शनल मोरेज एक्सैप्शनल टैलेंट सून गेन रिकोगनीशंस, जरा मोरे का एक्सैप्शनल हों शानदार, जो मोरे का शानदार टैलेंट सी मोरेज, देखो अपोस्ट्रॉफी लगी है, अपोस्ट्रॉफी का परपज समझने की कोशिश करो। मोरेज एक्सैप्शनल टॉलेंट, जरा मोरे का टैलेंट सी बहुत ज़्यादा शानदार टैलेंट सी, सून गेंद गेंद हों प्राप्त करना रिकोगनाइजेशन,
ਕਿ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਟੈਲੈਂਟ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਪਛਾਣਨ ਲੱਗ ਗਏ ਸੀ। ਐਂਡ ਇਨ 1926 1926 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਟਾਰਟਡ ਵਰਕ ਐਜ ਅ ਸਕਲਪਚਰ, ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਸਕਲਪਚਰ ਐਜ ਅ ਸਕਲਪਚਰ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਸਟਾਰਟ ਕਰਿਆ, ਸਕਲਪਚਰ ਇੰਸਟਰਕਟਰ, ਨੋਟ ਸਕਲਪਚਰ। ਹੀ ਸਟਾਰਟਡ ਵਰਕ ਐਜ ਅ ਸਕਲਪਚਰ ਇੰਸਟਰਕਟਰ ਐਟ ਰੋਇਲ ਕਾਲਜ, ਰੋਇਲ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਸਟਾਰਟ ਕਰਿਆ ਐਜ ਅ ਸਕਲਪਚਰ ਇੰਸਟਰਕਟਰ। ਇਨ 1933 1933 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਿਕੇਮ ਅ ਮੈਂਬਰ ਆਫ ਹੀ ਬਿਕੇਮ ਅ ਮੈਂਬਰ ਆਫ ਯੰਗ ਆਰਟਿਸਟ ਕਾਲਡ ਯੂਨਿਟ ਵਨ, ਅਤੇ ਉਹ ਮੈਂਬਰ ਬਣ ਗਿਆ ਯੰਗ ਆਰਟਿਸਟ ਦਾ ਕਾਲਡ ਯੂਨਿਟ ਵਨ। ਦ ਏਮ ਆਫ ਦ ਗਰੁੱਪ ਵਾਸ ਟੂ ਕਨਵਿੰਸ ਦ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪਬਲਿਕ ਦ ਏਮ ਆਫ ਦ ਗਰੁੱਪ ਵਾਸ ਟੂ ਕਨਵਿੰਸ ਦ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪਬਲਿਕ ਆਫ ਦ ਮੈਰਿਟਸ ਆਫ ਦ ਇਮਰਜਿੰਗ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮੂਵਮੈਂਟ ਇਨ ਮਾਡਰਨ ਆਰਟ ਐਂਡ ਆਰਕੀਟੈਕਚਰ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਕੀ ਕੀ ਏਮ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਯੂਨਿਟ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਬਣਿਆ? ਹੀ ਏਮ ਦ ਏਮ ਆਫ ਦ ਗਰੁੱਪ ਏਮ ਦਾ ਗਰੁੱਪ ਸੀ ਦ ਏਮ ਆਫ ਦ ਗਰੁੱਪ ਵਾਸ ਸੀ ਟੂ ਟੂ ਕਨਵਿੰਸ ਦ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪਬਲਿਕ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਕਨਵਿੰਸ ਕਰਨਾ, ਟੂ ਕਨਵਿੰਸ ਦ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪਬਲਿਕ ਆਫ ਦ ਮੈਰਿਟਸ ਆਫ ਦ ਮੈਰਿਟਸ ਮੈਰਿਟਸ ਹੁੰਦਾ ਆ ਜਿਹੜੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੇ ਨੇ। ਮੈਰਿਟਸ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬੱਚਾ ਮੈਰਿਟਸ 'ਚ ਆ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਟੋਪ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਬਲਿਕ ਸੀ ਆਫ ਦ ਮੈਰਿਟਸ ਆਫ ਦ ਇਮਰਜਿੰਗ ਆਫ ਦ ਇਮਰਜਿੰਗ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮੂਵਮੈਂਟ, ਜਿਹੜੀ ਕਾਹਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹਨੇ ਕਨਵਿੰਸ ਕਰਨਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਿਆ। ਇਮਰਜਿੰਗ ਇਮਰਜਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮੂਵਮੈਂਟ ਜੋ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਮੂਵਮੈਂਟ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ। ਕਾਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹ? ਇਨ ਮਾਡਰਨ ਆਰਟ ਐਂਡ ਆਰਕੀਟੈਕਚਰ, ਮਾਡਰਨ ਆਰਟ ਅਤੇ ਆਰਕੀਟੈਕਚਰ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇੱਕ ਮੂਵਮੈਂਟ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ। ਦ ਏਮ ਕੀ ਸੀ? ਏਮ ਕੀ ਸੀ ਉਸ ਗਰੁੱਪ ਦਾ? ਟੂ ਕਨਵਿੰਸ ਕਰਨਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮੈਰਿਟ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਮੇਨ ਲੋਕ ਨੇ, ਰਿਚ ਪੀਪਲ ਨੇ, ਆਫ ਦਾ ਅਮਰਜਿੰਗ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮੂਵਮੈਂਟ, ਕਨਵਿੰਸ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਮਰਜਿੰਗ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮੂਵਮੈਂਟ ਬਾਰੇ ਇਨ ਮਾਡਰਨ ਆਰਟ ਐਂਡ ਆਰਕੀਟੈਕਚਰ, ਮਾਡਰਨ ਆਰਟ ਅਤੇ ਆਰਕੀਟੈਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਨੈਕਸਟ ਪੈਰੇ 'ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਅਰਾਊਂਡ ਦਿਸ ਟਾਈਮ, ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੱਕ ਅਰਾਊਂਡ ਦਿਸ ਟਾਈਮ ਮੋਰੇ ਮੂਵਡ ਅਵੇ ਫਰੋਮ ਦਾ ਹਿਊਮਨ ਫਿਗਰ ਟੂ ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟ ਵਿਦ ਅਬਸਟ੍ਰੈਕਟ ਸ਼ੇਪਸ। ਤਾਂ ਇੰਨੇ ਕੁਛ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੋਰੇ ਸੀ ਉਹ ਮੂਵਡ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਅਵੇ ਫਰੋਮ ਦਾ ਹਿਊਮਨ ਫਿਗਰ, ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੂਰਤੀਆਂ ਬਣਾਉਂਦਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮੂਵ ਹੋ ਗਿਆ ਟੂ ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟ ਵਿਦ ਅਬਸਟ੍ਰੈਕਟ ਸ਼ੇਪਸ। ਅਬਸਟ੍ਰੈਕਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ੇਪਸ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੀਨਸ ਉਹਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਗੇ ਮੂਰਤੀਆਂ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨੀਆਂ, ਕਰੀਆਂ, ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟ ਕਰਿਆ। ਇਨ 1931 ਹੀ ਹੈਲਡ ਐਨ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਐਟ ਦਾ ਲੈਸਚਰ ਗੈਲਰੀਜ਼ ਇਨ ਲੰਡਨ, ਲੈਸਚਰ ਗੈਲਰੀ, ਲੈਸਚਰ ਕੇ ਸਿਟੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੋਊਗਾ। ਅਤੇ 1931 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈਲਡ ਐਨ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ, ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਲੱਗਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ, ਬੁੱਕਸ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨੀ। ਹੀ ਹੈਲਡ ਐਨ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਐਟ ਆ ਇੱਕ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਹੈਲਡ ਕਰੀ, ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਕਰੀ, ਕਿੱਥੇ ਕਰੀ ਉਹ? ਐਟ ਕੋਈ ਗੈਲਰੀ ਸੀ, ਇਹ ਲੈਸਚਰ ਗੈਲਰੀ ਇਨ ਲੰਡਨ, ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਿਜ਼ ਵਰਕ ਵਾਜ ਐਂਥੂਜੀਐਸਟਿਕਲੀ ਵੈਲਕਮਡ ਬਾਏ ਫੈਲੋ ਸਕਲਪਚਰਸ। ਹਿਜ਼ ਵਰਕ ਵਾਜ ਐਂਥੂਜੀਐਸਟਿਕਲੀ ਵੈਲਕਮਡ ਬਾਏ ਫੈਲੋ ਸਕਲਪਚਰਸ, ਬਟ ਦ ਰਿਵਿਊਜ਼ ਇਨ ਦ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਜ ਐਕਸਟ੍ਰੀਮਲੀ ਨੈਗੇਟਿਵ ਐਂਡ ਟਰਨਡ ਮੋਰੇ ਇਨ ਟੂ ਨੋਟੋਰੀਅਸ ਫਿਗਰ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹੁਣ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਪਾਂ। ਹਿਜ਼ ਵਰਕ ਵਾਜ ਐਂਥੂਜੀਐਸਟਿਕਲੀ, ਐਂਥੂਜੀਐਸਟਿਕਲੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਵੀ ਉਤਸਾਹ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ। ਹਿਜ਼ ਵਰਕ ਵਾਜ ਐਂਥੂਜੀਐਸਟਿਕਲੀ ਵੈਲਕਮਡ ਬਾਏ ਦ ਫੈਲੋ ਸਕਲਪਚਰਸ। ਫੈਲੋ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਸਕਲਪਚਰ ਸੀ, ਜੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਫੈਲੋ ਹੁੰਦੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਕਲਾਸ ਫੈਲੋ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਕਲਾਸਮੇਟ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਸਕਲਪਚਰ ਸੀ, ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰਿਆ। ਬਟ ਦ ਰਿਵਿਊਜ਼ ਇਨ ਦ ਪ੍ਰੈਸ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਪ੍ਰੈਸ ਹੈਗੀ ਆ ਮੀਡੀਆ,
जो यानी कि न्यूज़ चैनल सी जो न्यूज़ मीडिया सी जो न्यूज़पेपर वाले सी उन्होंने वर एक्सट्रीमली व्हाट द रिव्यूज़ इन द प्रेस वर एक्सट्रीमली नेगेटिव, बहुत ज़्यादा नेगेटिव सी उसके बारे यानी कि उन्होंने पसंद नहीं सी आया मीडिया नू, टर्नड मोरे इनटू नोटोरियस फिगर। तो जो रिव्यू सी उन्होंने फिर इतों देखो किमें चक्या ने, बट द रिव्यू इन द प्रेस ये वर छड़ता फिर इतने आ गया सीधा एंड दे नाल, एंड दी पावर है ये क्योंकि एंड ने ये चीज़ों नू अड करता। हुण द रिव्यूज़ इन द प्रेस टर्नड मोरे इनटू नोटोरियस फिगर। नोटोरियस हुंदा कोई बंदा फेमस आ जिहड़ा नैगेटिव नैगेटिव माड़ियां चीज़ां करके फेमस हुंदा उहनूं नोटोरियस कहिंदे हैगे आ, तां उहनूं नोटोरियस फिगर बणाता। देयर वर कॉल्स फॉर हिज रेजिग्नेशन फ्रॉम द रॉयल कॉलेज, देयर वर कॉल्स मतलब उहनूं कहा जा रहा सी फॉर हिज रेजिग्नेशन, रेजिग्नेशन हुंदा इस्तीफा, तो उन्होंने कहा जा रहा है कि तुम इस्तीफा दो फ्रॉम द रॉयल कॉलेज, रॉयल कॉलेज तो उन्होंने कहा जा रहा है कि तुम इस्तीफा दो, कॉल मतलब वो तो मंगया जा रहा है इस्तीफा। एंड द फॉलोइंग ईयर, एंड द फॉलोइंग ईयर व्हेन हिज कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर्ड, तो अगले साल जो वह कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो गया, ही लैफ्ट टू स्टार्ट द स्कल्पचर डिपार्टमेंट, ही लैफ्ट टू स्टार्ट द स्कल्पचर डिपार्टमेंट एट द सिलसिया सिल सी स्कूल एट आर्ट इन लंडन। ही लेफ्ट टू स्टार्ट द स्कल्पचर डिपार्टमेंट, हिज कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर, ही लेफ्ट उन्हें छड़ दिता टू स्टार्ट अ स्कल्पचर डिपार्टमेंट एट, हाँ इतने बड़ा कन्फ्यूजिंग आ, ही लेफ्ट उन्हें छड़ दिता जो उसका कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होया तो उन्हें रॉयल कॉलेज मतलब छड़ दिता, ही लेफ्ट इतने रुको, ही लेफ्ट उन्हें छड़ दिता टू स्टार्ट स्कल्पचर डिपार्टमेंट, स्कल्पचर डिपार्टमेंट च स्टार्ट करने लिए एट द सिलसी स्कूल एट आर्ट इन लंडन। बड़ा कन्फ्यूजिंग सी पढ़न में, उन्हें छड़िया, ही लेफ्ट उन्हें रॉयल कॉलेज छड़िया टू स्टार्ट शुरू करने लिए स्कल्पचर डिपार्टमेंट शुरू करने लिए, उन्हें यानी कि स्कल्पचर डिपार्टमेंट शुरू करने लिए रॉयल कॉलेज छड़िया एट सिलसी स्कूल एट ऑफ आर्ट इन लंडन, सिलसी स्कूल ऑफ आर्ट के उन्हें स्कल्पचर डिपार्टमेंट शुरू करे। ठीक है जी, ओके जी, नेक्स्ट पैसेज करते हैं दिस वन, थ्रू आउट, हाँ दिस वन इज थ्रू आउट द 1930s, थ्रू आउट द 30s, देखो ये 30s एस पाया है मतलब यानी कि 1930 सारा साल दे विच कह रहे थ्रू आउट द 1930s, यानी कि 1930 दे विच या फिर हाँ ही हो सकता था, मीनिंग थर्टीज बोल दिया, 1930s थ्रू आउट द 1930s मोरे डिड नॉट शो एनी इनक्लिनेशन टू प्लीज द ब्रिटिश पब्लिक। थ्रू आउट द 1930s का मतलब वैसे ये भी हो सकता है कि जड़ा यानी कि 21 तो लेके 30 साल 10 साल तक मीन उन्हें खास इंट्रस्ट नहीं शो कर रहा, थर्टीज वो भी यानी कि जिम्मे आप कहें ही इज इन हिज ट्वेंटीज, वो अपने ट्वेंटीज के हैगा या ट्वेंटीज, तो मैं हल्की जी कन्फ्यूजन आ भी ट्वेंटीज का मतलब 11 तो 20 आ या 21 तो 30 आ, ही इज़ इन हिज थर्टीज़ मेरे हिसाब न वो 30 तो 40 वाले बंदे 30s कहते हैं, हो मतलब 30 तो 40 के विचकार विचकार उन्हें 10 साल कोई खास इंट्रस्ट नहीं शो कर रहा। थ्रू आउट द 1930s मोरे डिड नॉट शो एनी इनक्लीनेशन हों झुकाव इनक्लीनेशन टू प्लीज द ब्रिटिश पब्लिक, ब्रिटिश पब्लिक नू यानी कि प्लीज करने लिए, प्लीज हुंदा है उन्होंने खुश करने के लिए कोई भी झुकाव कोई भी इंट्रस्ट शो नहीं करे हैगा। ही बिकेम इंट्रस्टेड इन द पेंटिंग्स ऑफ, नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं, ही बिकेम इंट्रस्टेड इन द पेंटिंग्स ऑफ स्पेनिश आर्टिस्ट पेब्लो पेब्लो पिकासो, whose work inspired him to
distort the human body in a radical way. ठीक है जी, ही बिकेम इंटरेस्टेड, वो इंटरेस्टेड बन गया इन पेंटिंग्स, पेंटिंग दे विच किदे, पेंटिंग ऑफ स्पेनिश आर्टिस्ट पैबलो पिकासो, पैबलो पिकासो एक स्पेनिश आर्टिस्ट है, उदी पेंटिंग विच बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड बन गया। फिर ये हूज, ये पिकासो की गल कर रहा है, हूज वर्क इंस्पायर्ड हिम, पिकासो ए हूज, जिसका कम, जिसके कम ने इंस्पायर्ड हिम, और मोरे नू, हिम का मतलब इतने मोरे आ, हूज वर्क इंस्पायर हिम टू, उस जिहड़े काम ने मोरे नू उत्साहित किया, इंस्पायर्ड हुंदा, मोटिवेट करना, उत्साहित करना, डिस्टॉर्ट द ह्यूमन बॉडी, डिस्टॉर्ट हुंदा आ यानी कि किसी चीज़ नू बिगाड़ देना, डिस्टॉर्ट, डिस्टॉर्ट द ह्यूमन बॉडी इन अ रेडिकल वे, रेडिकल हुंदा बहुत ही अजीबो गरीब, यानी कि टिपिकल तो आप कहने जो सारे लोग नॉर्मल गल आ, रेडिकल हुंदा बड़ा अजीबो गरीब, रेडिकल वे दे विचो ह्यूमन बॉडी नू यानी कि डिस्टॉर्ट कर देता सी, छेड़छाड़ कर देता सी। एट टाइम्स ही सीम्ड टू बी अबैंडन द ह्यूमन फिगर ऑल टूगैदर, एट टाइम्स, कुछ टाइम दे लई, एट टाइम्स, उस दिनों दे विच आप भी कह सकते हैं, ही सीम्ड टू बी अबैंडन, अबैंडन, अबैंडन का मीनिंग होंदा है किसी चीज़ नू यानी कि त्याग देना, अबैंडन, अबैंडन द ह्यूमन फिगर ऑल टूगैदर, यानी कि उस दिनों दे विच एवें लग्या, ही सीम्ड एवें लग्या कि उन्हें ह्यूमन फिगर नू, सारे ह्यूमन फिगर नू त्याग दिता। द पेजस ऑफ हिज स्कैच बुक्स फ्रॉम हिज पीरियड शो हिज आइडियाज फॉर अबस्ट्रक्ट स्कल्पचर्स दैट बोर लिटल रिजेंबलेंस टू द ह्यूमन, ह्यूमन्स फॉर्म। ठीक है जी, ये अपना अगला सेंटेंस है। द पेजस ऑफ हिज स्टैक बुक्स, स्टैक बुक्स जिमें कोई बंदा डायरी लिखता है उन्होंने स्टैक बुक्स कह देंगे ने। द पेजस ऑफ हिज स्कैच बुक्स, सॉरी मैं स्कैच, स्कैच बुक हाँ मैं पता नहीं की पढ़ रहा हूँ, स्कैच बुक्स, द पेजस ऑफ हिज स्कैच बुक्स फ्रॉम हिज पीरियड, वो टाइम के उत्तों, द पेजस ऑफ हिज स्कैच बुक जी स्कैच बुक से फ्रॉम दिस पीरियड, फ्रॉम दिस पीरियड, द पेजस ऑफ हिज स्कैच बुक फ्रॉम दिस पीरियड, दिस पीरियड मतलब ये जेडे साल की गल कर रहा है, हिज आइडियाज फॉर अबस्ट्रक्ट स्कल्पचर्स, जोड़ा वह आइडिया से अबस्ट्रक्ट स्कल्पचर लैके, अबस्ट्रक्ट की डेफिनेशन अपन थोड़ी जी क्लीयर नहीं हो रही, अबस्ट्रक्ट मेरे हिसाब न कुछ डिफाइंड स्ट्रक्चर भी हो सकते हैं, आइडिया फॉर, आइडिया फॉर अबस्ट्रक्ट स्ट्रक्चर दैट बोर लिटल, जो कि जरा थोड़ा लिटल बोर करता, बोर लिटल रिजेंबलेंस टू द ह्यूमन फॉर्म, जेडे जानी कि वह आइडिया से फॉर स्ट्रक्ट दैट बोर लिटल रिजेंबलेंस, रिजेंबलेंस हों सिमिलैरिटी, रिजेंबल सिमिलर, रिजेंबलेंस सिमिलैरिटी टू द ह्यूमन फॉर्म। शुरू तो पढ़ते हैं, द पेजस ऑफ हिज स्कैच बुक फ्रॉम दिस पीरियड शो हिज आइडिया फॉर अबस्ट्रक्ट स्कल्पचर दैट बोर लिटल रिजेंबलेंस, बोर इतने बोर, वो बोरिंग वाला बोर नहीं लग रहा है मैंने, तो बोर का मित्र कुछ होर इतने, बोर लिटल रिजेंबलेंस टू ह्यूमन फॉर्म, बहुत थोड़ी यानी कि वीयर बोर दूसरा लग रहा है मैं, वीयर बोर यह मतलब हों है विद कोल सी, बहुत थोड़ी रिजेंबलेंस सी टू ह्यूमन फॉर्म, जो आइडिया में बहुत ज़्यादा घट, मीन जिस तरह का आइडिया से कि अपन ने ह्यूमन बॉडी वर्गिया चीज़ें बनाया ने। अगे चलते हैं जी, इन 1940 ड्यूरिंग द सैकेंड वर्ल्ड वार, इन 1940 ड्यूरिंग द सैकेंड वर्ल्ड वार मोरे स्टॉप्ड टीचिंग एट द कलसी स्कूल एंड मूव्ड टू फार्म हाउस अबाउट 20 माइल्स नॉर्थ ऑफ लंडन। 1940 उन्हें सैकेंड वार के दौरान मोरे स्टॉप्ड टीचिंग, उन्हें प्रॉब्लम बंद कर दिता एंड मूव्ड टू फार्म हाउस, तो फार्म हाउस से मूव कर गया अबाउट 20 माइल्स नॉर्थ टू द लंडन, तो लंडन दे नॉर्थ दे विच सी किते।
A stage of materials forced him to focus on drawing. The shortage की पढ़ रहे हैं यार मैं, sorry. The shortage of materials, यानी material दी shortage सी. The shortage of materials forced him to focus on drawing. Material दी घाट होने करके उन्होंने यानी के focus करना पड़ गया drawing करते. He did numerous small sketches of Londoners. उन्हें यानी कि स्केचेस बनाए लंडनर दे. लंडनर जिमें आप इंडियन, आप इंडिया के लोगों इंडियन कह देने, लंडन जो लंडन च रहते लंडनर बोल देंगे. ही डिड न्यूमरस स्केचेस स्मॉल स्केचेस फॉर लंडनर्स. लंडनर्स के उन्हें स्केच बनाए. लेटर टर्निंग दीज आइडिया इन टू लार्ज कलर ड्राइंग इन हिज स्टूडियो. फिर उन्हें इस आइडिया कन्वर्ट कर लार्ज कलर ड्राइंग बनाया अपने स्टूडियो के. In 1942, he returned to Castleford. 1942 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰਿਟਰਨ ਹੋ ਗਿਆ. ਕਿੱਥੇ ਤੋਂ ਰਿਟਰਨ ਹੋ ਗਿਆ? ਟੂ ਕਾਸਲਫੋਰਡ. ਕਾਹਦੇ ਲਈ? ਟੂ ਮੇਕ ਅ ਸੀਰੀਜ਼ ਆਫ ਸਕੈਚਿਸ. ਅਤੇ ਤਾਂ ਜੋ ਉਹ ਇੱਕ ਸੀਰੀਜ਼ ਆਫ ਸਕੈਚਿਸ ਬਣਾ ਸਕੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਕੈਚਿਸ ਬਣਾ ਸਕੇ. ਕਿਹਨਾਂ ਦੇ? ਆਫ ਦ ਮਾਈਨਰਸ ਹੂ ਵਰਕਡ ਦੇਅਰ. ਮਾਈਨਰਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੋ ਮਾਈਨਿੰਗ ਕਰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜੋ ਮਾਈਨਿੰਗ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਕੈਚ ਬਣਾ ਸਕੇ. ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਕਾਸਲਫੋਰਡ ਦੁਬਾਰਾ ਚਲਾ ਗਿਆ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ. ਇਨ 1944 ਹਾਰਲੋ, ਹਾਰਲੋ ਅਗਲਾ ਪੈਸੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਜੀ ਇਹ ਵਾਲਾ. ਇਨ 1944 ਹਾਰਲੋ ਅ ਟਾਊਨ ਨੀਅਰ ਲੰਡਨ ਆਫਰਡ ਮੋਰੇ ਅ ਕਮਿਸ਼ਨ ਫਾਰ ਅ ਸਕਲਪਚਰ ਡਿਪਿਕਟਿੰਗ ਅ ਫੈਮਿਲੀ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ. 1944 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਰਲੋ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ. ਅ ਟਾਊਨ ਨੀਅਰ ਲੰਡਨ ਆਫਰਡ ਮੋਰੇ ਅ ਕਮਿਸ਼ਨ. ਕਮਿਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਆ ਜਿਵੇਂ ਕਮਿਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਕੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਲਏਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ. ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਰੈਂਟ 'ਤੇ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਜਗ੍ਹਾ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਡੀਲਰ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦੇ, ਉਹਦਾ ਕਮਿਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ. ਉਹ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ. ਆਫਰਡ ਮੋਰੇ ਅ ਕਮਿਸ਼ਨ ਫਾਰ ਸਕਲਪਚਰ. ਸਕਲਪਚਰ ਦੇ ਲਈ ਉਹਨੂੰ ਕਮਿਸ਼ਨ ਮਿਲਿਆ. ਡਿਪਿਕਟਿੰਗ ਅ ਫੈਮਲੀ. ਡਿਪਿਕਟਿੰਗ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨਾ, ਕਿਸੇ ਫੈਮਲੀ ਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ. ਦ ਰਿਜ਼ਲਟਿੰਗ ਵਰਕ ਸਿਗਨੀਫਾਈਜ਼ ਅ ਡਰਮੈਟਿਕ ਚੇਂਜਿਸ ਇਨ ਮੋਰੇਜ ਸਟਾਈਲ ਅਵੇ ਫਰੋਮ ਦ ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਆਫ 1930s ਟੁਵਰਡਸ ਅ ਮੋਰ ਨੈਚੁਰਲ ਐਂਡ ਹਿਊਮਨਿਸਟਿਕ ਸਬਜੈਕਟ ਮੈਟਰਸ. ਦ ਰਿਜ਼ਲਟਿੰਗ ਵਰਕ ਸਿਗਨੀਫਾਈਜ਼, ਜੋ ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ. ਦ ਰਿਜ਼ਲਟਿੰਗ ਵਰਕ ਸਿਗਨੀਫਾਈ. ਸਿਗਨੀਫਾਈਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਵਧਾ ਦੇਣਾ. ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ ਤੋਂ ਬਣਿਆ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਸਿਗਨੀਫਾਈਜ਼. ਅ ਡਰਮੈਟਿਕ ਚੇਂਜ ਇਨ ਮੋਰੇ ਸਟਾਈਲ, ਜੋ ਵੀ ਮੀਨਜ਼ ਰਿਜ਼ਲਟਿੰਗ ਵਰਕ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਜੋ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਯਾਨੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵਧਾ ਦਿੱਤਾ. ਡਰਮੈਟਿਕ ਚੇਂਜ ਇਨ ਮੋਰੇ ਸਟਾਈਲ. ਮੋਰੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਸਟਾਈਲ ਸੀ ਉਹ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ. ਡਰਮੈਟਿਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੇਂਜ. ਅਵੇ ਫਰੋਮ ਦਾ ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ 1930s, ਟੁਵਰਡਸ ਮੋਰ ਨੈਚੁਰਲ ਐਂਡ ਹਿਊਮੈਨਿਸਟਿਕ ਸਬਜੈਕਟਸ. ਹਿਊਮੈਨਿਸਟਿਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਵਰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਹੋਣ. ਪਹਿਲਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਵਰਗੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਹਿਊਮਨਸ ਵਰਗੇ ਸਬਜੈਕਟ ਮੈਟਰ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ. ਹੀ ਅਗਲਾ ਸੈਂਟੈਂਸ ਪੜ੍ਹਦੇ. ਹੀ ਡਿਡ ਦਰਜਨਸ ਆਫ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਇਨ ਕਲੇ ਫਾਰ ਸਕਲਪਚਰ ਐਂਡ ਦੀਜ਼ ਵਰ ਕਾਸਟ ਇਨ ਬ੍ਰੋਂਜ ਐਂਡ ਇਸ਼ੂਡ ਇਨ ਐਡੀਸ਼ਨ ਆਫ 7 to 9 ਕਾਪੀਜ਼ ਈਚ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ. ਇਹ ਆਪਣਾ ਸੈਂਟੈਂਸ ਆ. ਹੀ ਡਿਡ ਦਰਜਨਸ. ਦਰਜਨਸ ਹੁੰਦੇ ਜਿਵੇਂ 12 ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ. ਦਰਜਨਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਦਰਜਨਸ ਇੱਥੇ 12 ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ. ਹੀ ਡਿਡ ਦਰਜਨਸ ਆਫ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਇਨ ਕਲੇ. ਕਲੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬੱਚੇ ਖੇਡਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮਿੱਟੀ, ਸ਼ਾਇਦ ਸੁਣਿਆ ਹੋਊਗਾ ਕਲੇ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ. ਫਾਰ ਸਕਲਪਚਰ. ਸਕਲਪਚਰ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਮਟੀਰੀਅਲ ਜਿਹੜਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ. ਹੀ ਡਿਡ ਦਰਜਨਸ ਆਫ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਇਨ ਕਲੇ ਫਾਰ ਸਕਲਪਚਰ. ਸਕਲਪਚਰ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਉਹਨੇ ਸਟੱਡੀ ਕਰੀ. ਐਂਡ ਦੀਜ਼ ਵਰ ਕਾਸਟ ਇਨ ਬ੍ਰੋਂਜ. ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਬ੍ਰੋਂਜ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਬ੍ਰੋਂਜ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦਾ ਨਾਮ ਆ, ਇਸ਼ੂਡ ਇਨ ਐਡੀਸ਼ਨ ਆਫ 7 to 9 ਕਾਪੀਜ਼ ਈਚ. ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਉਹਦੇ ਕਈ ਕਾਪੀਜ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਫਰਦਰ ਉਹਨੂੰ ਕਾਪੀਜ ਬਣਾਈਆਂ, ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੇ ਫਰਦਰ ਹੋਰ ਬਣਾਤੀ. ਇਨ ਦਿਸ ਵੇ
Moray's work became available to collectors all over the world. इस तरीके दे नाल जरा मोरे दा काम सी बिकेम अवेलेबल टू ऑल कलैक्टर्स ऑल ओवर द वर्ल्ड सारी दुनिया दे विच द बूस्ट टू हिज इनकम इनहेबल हिम टू टेक ऑन अंबिशियस प्रोजेक्ट्स द बूस्ट टू हिज इनकम बूस्ट होंदा है बढ़ावा द इनकम द बूस्ट टू हिज इनकम उहदी जिहड़ी इनकम च बढ़ावा होया इनेबल इनेबल बहुत ज़्यादा अच्छा शब्द है इनेबल एंड डिसेबल तुसी अक्सर फोन च देखते होंगे इनेबल क्यों हुंदा यानी कि स्विच ऑन कर देना डिसेबल किसी चीज़ को बंद कर देना तो उन्हें यानी कि स्विच ऑन कर दिता इनेबल हिम उन्हों कैपेबिलिटी दी टू टेक ऑन अंबिशियस प्रोजेक्ट्स अंबिशियस हुंदे ने बहुत ज़्यादा ही यानी कि क्रियोसिटी वाले प्रोजेक्ट अंबिशियस अंबिशन तेरी की मिशन है मेरी मिशन है मैं पायलट बनूंगा तो मेरा अंबिशियस सोच है ठीक है अंबिशियस अंबिशियस प्रोजेक्ट जिहड़े यानी कि बहुत ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट हो स्टार्ट वर्किंग ऑन द स्केल ही फेल्ट हिज स्कल्पचर्स डिमांड स्टार्ट वर्किंग ऑन द स्केल ही फेल्ट हिज स्कल्पचर्स डिमांडेड यानी कि स्केल के उत्ते ने बहुत ज़्यादा यानी कि वड्डे लैवल के उत्ते काम करना स्टार्ट कर दिता बिकॉज उन्होंने फील हो रहा है कि स्कल्पचर की डिमांड की है वधी जा रही हैगी है क्रिटिसाइज नेक्स्ट पैसे पढ़ते हैं जी दिस वन क्रिटिक्स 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 हू हैड बिगन टू थिंक दैट मोरे हैड बिकम लेस रेवोल्यूशनरी वर प्रूवन रॉन्ग बाय द अपेयरेंस इन 1950 ऑफ द फर्स्ट ऑफ मोरेज सीरीज ऑफ स्टैंडिंग figures in bronze with their harsh and angular priest forms and distinct impression of meanness bada lamba sentence hai tedda bhi ho sakda dekhde hege ओके क्रिटिक्स क्रिटिक्स वो होंगे जो बंद क्रिटिसाइज करते क्रिटिक्स क्रिटिसाइज करते क्रिटाइज क्रिटिसाइज करने का मतलब होंगे आलोचना करनी क्रिटिक्स वो बंदे क्रिटिक्स हू हैड बिगन टू थिंक दैट मोरे हैड बिकम लैस रेवोल्यूशनरी इस तक सेंटेंस रुकता है देखो एडजेक्टिव क्लॉज लगे हू तो लेके इस रेवोल्यूशनरी तक एडजेक्टिव क्लॉज क्रिटिक्स वर प्रूवन रोंग जिन्होंने आप थोड़ा दीए इस इसनों इतों गैप कर दिए तो क्रिटिक्स इन्हों पर गैप कर दिए क्रिटिक्स वर प्रूवन रोंग बाय द अपीयरेंस जिन्हें यानी कि क्रिटिक करते जो आलोचना करते उन्होंने रोंग प्रूव किया गया हूँ जिहड़े आलोचना करते कौन सी उन्होंने बारे उन्होंने समझाने लिए एडजेक्टिव क्लॉज लगी हुई है ठीक है क्रिटिक्स को डिफाइन करने लिए हू हैड बिगन टू थिंक दैट मोरे हैड बिकम लैस रेवोल्यूशनरी रेवोल्यूशनरी होंगे क्रांतिकारी तो यानी कि क्रिटिक्स जेड़े ये सोचने लग गए थे कि जोड़ा मोरे आ वह लैस क्रांतिकारी बन चुका है वह सी उन्होंने वर प्रूवल रोंग उन्होंने यानी कि रोंग प्रूव कर दिता गया बाय द अपेयरेंस आने के नाल अपेयरेंस होंगी आना किसी चीज़ का अर्जित होना इन 1950 ऑफ द फर्स्ट ऑफ मोरेज सीरीज ऑफ द फर्स्ट ऑफ मोरेज सीरीज ऑफ स्टैंडिंग फिगर्स इन ब्रोंज एक मिनट होल्ड कर लो भाई सॉरी फॉर द इनकनवीनियंस सो क्रिटिसाइज जेड़े सोचते सी कि मोरे
ਘੱਟ ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਸਾਬਿਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਬਾਏ ਦਾ ਪੇਰੈਂਟਸ ਅਪੀਅਰੈਂਸ ਕਾਹਦੀ ਹੋਈ ਉਹ ਸਮਝਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ। ਬਾਏ ਦਾ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਨਵੀਂ ਸੀਰੀਜ਼ ਆਈ ਸੀ, ਦ ਫਸਟ ਆਫ ਦ ਮੋਰਿਜ ਸੀਰੀਜ਼ ਆਫ ਸਟੈਂਡਿੰਗ ਫਿਗਰਸ ਇਨ ਬ੍ਰੌਨਜ਼। ਸਟੈਂਡਿੰਗ ਫਿਗਰ ਕੋਈ ਖੜ੍ਹੇ ਲੋਕ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸੀਰੀਜ਼ ਆਈ ਸੀ ਵਿਦ ਦੇਅਰ ਹਾਰਸ਼ ਐਂਡ ਐਂਗੂਲਰ। ਹਾਰਸ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਹਾਰਸ਼ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨੇ ਯਾਰ, ਬੜਾ ਹਾਰਸ਼ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬੜਾ ਦੁਖਦਾਈ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਹਾਰਸ਼ ਐਂਡ ਐਂਗੂਲਰ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮੀਨਿੰਗ ਪਤਾ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਟੈਕਨੀਕਲ ਸ਼ਬਦ ਹੈ। ਪਿਰਿਸ਼ਟ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਪਿਰਿਸ਼ਟ ਫੋਰਮ ਬਹੁਤ ਟੇਢੀਆਂ ਮੇਢੀਆਂ ਫੋਰਮ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਡਿਸਟਿੰਕਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਡਿਫਰੈਂਟ, ਡਿਸਟਿੰਕਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਡਿਫਰੈਂਟ, ਡਿਫਰੈਂਟ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਆਫ ਮੀਨਸ, ਮੀਨਸ ਹੁੰਦਾ ਖਤਰਾ, ਡਿਫਰੈਂਟ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਆਫ ਮੀਨਸ ਵਿਦ ਦੇਅਰ ਹਾਰਸ਼ ਐਂਡ ਐਂਗੂਲਰ ਪ੍ਰਸੀਡ ਫੋਰਮ ਐਂਡ ਡਿਸਟਿੰਕਟ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਆਫ ਮੀਨਸ। ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਫਸਟ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਦਾ ਲਾਸਟ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ, ਉਹਦਾ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਉਹ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਆ ਪ੍ਰਭਾਵ। ਡਿਫਰੈਂਟ ਪ੍ਰਭਾਵ ਮੀਨਸ, ਮੀਨਸ ਹੁੰਦਾ ਖਤਰਾ, ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਖਤਰੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਹੋਣਗੇ, ਉਹ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਟੈਂਡਿੰਗ ਫਿਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਅਗਲਾ ਸੈਂਟੈਂਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਮੋਰੇ ਆਲਸੋ ਵੇਰੀਡ ਹਿਜ ਸਬਜੈਕਟ ਮੈਟਰ ਇਨ ਦਾ 1950s ਵਿਦ ਸੱਚ ਵਰਕ। ਜਿਹੜਾ ਮੋਰੇ ਸੀ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਵਰਕ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਵੈਰੀ ਕਰਿਆ। ਮੋਰੇ ਆਲਸੋ ਵੈਰੀਡ ਹਿਜ ਸਬਜੈਕਟ ਮੈਟਰ ਇਨ 1950s ਵਿਦ ਸੱਚ ਵਰਕ ਐਜ ਵਰੀਅਰ ਵਾਰੀਅਰ ਵਾਰੀਅਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਯੋਧਾ, ਵਿਦ ਸ਼ੀਲਡ, ਸ਼ੀਲਡ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੜੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਐਂਡ ਫਾਲਿੰਗ ਵਾਰੀਅਰ ਵਾਰੀਅਰ ਜੇ ਗਿਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਦੀਜ਼ ਵਰ ਰੇਅਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ, ਰੇਅਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ। ਦੀਜ਼ ਵਰ ਰੇਅਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਆਫ ਮੋਰੇਜ ਯੂਜ਼ ਆਫ ਮੇਲ ਫਿਗਰ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਨੇ ਜੋ ਮੋਰੇ ਨੇ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮੇਲ ਫਿਗਰ ਨੂੰ, ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਫਿਗਰਾਂ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਿਆ। ਐਂਡ ਉਹ ਸਮਥਿੰਗ ਟੂ ਹਿਜ ਵਿਜਿਟ ਟੂ ਗ੍ਰੀਸ ਇਨ 1951, ਉਹ ਸਮਥਿੰਗ ਟੂ ਹਿਜ ਵਿਜਿਟ ਟੂ ਗ੍ਰੀਸ ਇਨ 1971, ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਪੇ ਕਰਨਾ, ਉਹ WE ਪੇ ਕਰਨ ਲਈ, ਪੇ ਸਮਥਿੰਗ ਟੂ ਹਿਜ ਵਿਜਿਟ ਟੂ। ਦੀਜ ਵਰ ਦਾ ਰੇਅਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆਫ ਮੋਰਿਜ ਯੂਜ ਆਫ ਫੀਮੇਲ ਫਿਗਰ, ਐਂਡ ਉਹ ਸਮਥਿੰਗ ਕੁਛ ਇਨਕਮ ਪੈਦਾ ਕਰਨੀ ਟੂ ਵਿਜਿਟ ਗ੍ਰੀਸ ਇਨ 1951, ਤਾਂ ਜੋ ਗ੍ਰੀਸ ਵਿਜਿਟ ਕਰ ਸਕੇ। ਵੈਨ ਹੀ ਹੈਡ ਦਾ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਟੂ ਸਟੱਡੀ ਏਨਸ਼ੰਟ ਵਰਕਸ ਆਫ ਆਰਟ, ਵੈਨ ਹੀ ਹੈਡ ਦਾ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ, ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਸੀ ਟੂ ਸਟੱਡੀ ਏਨਸ਼ੰਟ, ਏਨਸ਼ੰਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਵਰਕਸ ਆਫ ਆਰਟ, ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਏਨਸ਼ੰਟ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਵਰਕਸ ਆਫ ਆਰਟ ਸੀ, ਜੋ ਆਰਟ ਦਾ ਕੰਮ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ। ਇਨ ਹਿਜ਼ ਫਾਈਨਲ ਈਅਰਸ, ਅਗਲਾ ਪੈਸੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਲਾਸਟ ਪੈਸੇਜ ਆ, ਇਨ ਹਿਜ਼ ਫਾਈਨਲ ਈਅਰਸ ਮੋਰੇ ਕ੍ਰੀਏਟਡ ਦਾ ਹੈਨਰੀ ਮੋਰੇ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ। ਫਾਈਨਲ ਈਅਰ ਵਿੱਚ ਮੋਰੇ ਨੇ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਿਆ ਹੈਨਰੀ ਮੋਰੇ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਟੂ ਪ੍ਰਮੋਟ ਆਰਟ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਸ਼ਨ, ਆਰਟ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਰਿਗਾਰਡ ਕਰਨਾ, ਐਂਡ ਟੂ ਡਿਸਪਲੇ ਹਿਜ਼ ਵਰਕ, ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਵਰਕ ਨੂੰ ਡਿਸਪਲੇ ਕਰਨ ਲਈ ਉਹਨੇ ਹੈਨਰੀ ਮੋਰੇ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਆਪਣੇ NGO ਬਣਾਈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸੰਸਥਾ ਜੀ ਬਣਾਈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਆਰਟ ਨੂੰ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਿਆ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਵਰਕ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਿਆ। ਮੋਰੇ ਵਾਜ ਦਾ ਫਸਟ ਮਾਡਰਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸਕਲਪਚਰ, ਮੋਰੇ ਪਹਿਲਾ ਮਾਡਰਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸਕਲਪਚਰ ਸੀ ਟੂ ਅਚੀਵ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਕ੍ਰਿਟੀਕਲ ਟੂ ਅਚੀਵ ਅਚੀਵ ਹੁੰਦਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਕ੍ਰਿਟੀਕਲ ਅਕਲੇਮ, ਅਕਲੇਮ ਹੁਣ ਅਕਲੇਮ ਦਾ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈਗਾ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਕ੍ਰਿਟੀਕਲ ਅਕਲੇਮ, ਅਕਲੇਮ ਆਪਾਂ ਰਿਕੋਗਨੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਐਂਡ ਹੀ ਇਜ਼ ਸਟਿਲ ਰਿਗਾਰਡਡ ਐਜ਼ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਕਲਪਚਰਸ ਆਫ 20th century, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਹੁਣ ਵੀ ਇਹ ਕੰਸਿਡਰ ਕਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ, ਬਹੁਤ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਕਲਪਚਰ ਆਫ 20th century, 20th century ਦਾ ਹੁਣ ਸਕਲਪਚਰ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਆਲ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈਗੀ ਆ, ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪੈਸੇਜ ਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਟਰਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ। ਓਕੇ।
पहले पंजाबी भी कर लेने क्वेश्चंस दी। फर्स्ट क्वेश्चन इज ऑन लीविंग स्कूल मोरे डिड व्हाट हिज फादर वांटेड हिम टू डू। स्कूल छोड़ने के बाद ऑन लीविंग स्कूल, स्कूल छोड़ने तो बाद मोरे डिड, मोरे ने वो करया, मोरे डिड व्हाट हिज फादर वांटेड हिम टू डू। मोरे ने वो करया जो उदा पिता चाहता सी कि वह करे। कंपलैक्स सेंटेंस है जी। मोरे डिड की करया व्हाट हिज फादर वांटेड हिम टू डू, ये एक अलग सेंटेंस है। मोरे ने वो करया जो उदा पिता चाहता सी। सेकेंड इज मोरे बिगेन स्टडिंग स्कल्पचर्स, मोरे बिगेन स्टडिंग स्कल्पचर्स इन हिज फर्स्ट टर्म। मोरे ने स्टडी स्कल्पचर पढ़निया स्टार्ट करी इन हिज फर्स्ट टर्म एट द लीड स्कूल ऑफ आर्ट। कितने? एट द लीड स्कूल ऑफ आर्ट, ठीक है जी। थर्ड इज मोरे ने यानी कि स्कल्पचर पढ़निया शुरू करी फर्स्ट टर्म मतलब पहले सेमेस्टर के लीड स्कूल ऑफ आर्ट, लीड स्कूल ऑफ आर्ट के वैन मोरे स्टार्टड एट द रॉयल चैलेंज ऑफ आर्ट। स्टार्टड जो मेरे शुरू होया, मोरे शुरू होया एट रॉयल कॉलेज ऑफ आर्ट, इट्स रेपूटेशन वैन जदों मोरे स्टार्टड एट द रॉयल कॉलेज ऑफ आर्ट, जदों रॉयल कॉलेज ऑफ आर्ट विच स्टार्ट होया, इट्स रेपूटेशन तो उसकी रेपूटेशन, इट्स रेपूटेशन फॉर टीचिंग स्कल्पचर वॉज एक्सलेंट। हूँ देखो इतने इट्स आ, इट्स का मतलब ध्यान समझना है, इतने मोरे की गल नहीं हो रही हैगी। कई बच्चे इतने कन्फ्यूज हो गए कि मोरे की रेपूटेशन, रेपूटेशन की गल हो, रेपूटेशन होंगी उसकी यानी कि इमेज कह रो आप, है ना। रेपूटेशन का मीनिंग तो थोड़ा पता ही होगा, तो वो यानी कि रेपूटेशन बड़ी खराब आप कह दें, जिमें उसकी रेपूटेशन वॉज एक्सलेंट। हूँ इतने इट्स बड़ा इंट्रस्टिंग है, इतने इट्स का मतलब कॉलेज की गल हो रही है, ना कि मोरे की गल हो रही है। जे इतने हिज हों फिर आप समझते कि मोरे की गल हो रही है, पर इट्स का मतलब की है, इतने रॉयल कॉलेज की गल हो रही है। तो इस चीज़ को बड़े ध्यान नाल देखना है अपने। जो मोरे कॉलेज ने स्टार्ट करया एट रॉयल कॉलेज ऑफ आर्ट, तो यदि रेपूटेशन फॉर टीचिंग स्कल्पचर वॉज एक्सलेंट, तो उस कॉलेज की जी रेपूटेशन से टीचिंग स्कल्पचर को लैके बड़ी एक्सलेंट सी। अगे देखते हैं, मोरे बिकेम अवेयर ऑफ एंशंट स्कल्पचर्स। जरा मोरे से वह जाणू होया, बिकेम अवेयर जाणू होया अवेयर ऑफ एंशंट स्कल्पचर्स। एंशंट होंगे ने पुरानिया स्कल्पचर, अवेयर होंगे जाणू होना। जरा मोरे से वह जाणू होया एंशंट स्कल्पचर का कदों, किमें एज अ रिजल्ट ऑफ दे नतीजे करके विजिटिंग लंडन म्यूजियम, लंडन म्यूजियम करके उन्होंने अवेयरनैस हुई एंशंट स्कल्पचर के बारे, ठीक है जी। अगे देखते हैं द ट्रकाड्रियो, ट्रकाड्रियो म्यूजियम मयान स्कल्पचर, इकट्ठा है शब्द है। द ट्रकाड्रियो म्यूजियम अपोस्ट्रोफी लगी है, इस म्यूजियम दे कोई मयान स्कल्पचर सी, इस म्यूजियम दे विच कोई मयान स्कल्पचर सी जिन्हें अट्रैक्ट करया अ लॉट ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट। एनु एक हूँ बुद्ध पापा क्लास ले रहे हैं, आई विल बी देयर है ना, सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस। अट्रैक्टेड अ लॉट ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट, बहुत सारा पब्लिक इंटरेस्ट उस मयामान स्कल्पचर ने अट्रैक्ट करया। कितने से वह ट्रकाडो म्यूजियम दे विच सी, वो ट्रकाडो म्यूजियम दी यानी कि स्कल्पचर सी। नेक्स्ट इज मोरे थॉट, मोरे ने सोचा इतने इन्होंने दैट गैप करे हुआ, मोरे थॉट दैट, इस थॉट तो बाद दैट गैप है जी। उन्हें सोचा द मयान स्कल्पचर वॉज सिमिलर इन सर्टन रिस्पैक्ट्स टू द अदर स्टोन स्कल्पचर। तो जरा मोरे से उन्हें सोचा जी मयान की स्कल्पचर आ वॉज सिमिलर, कि वह सिमिलर सी इन सर्टन रिस्पैक्ट्स कुछ हिसाब के नाल टू अदर स्टोन स्कल्पचर, जिन्हें होर स्टोन दिया स्कल्पचर से। सत्तवें पढ़ते हैं जी, द आर्ट आर्टिस्ट हु बिलोंगड टू यूनिट वन वॉन्टड टू मेक मॉडर्न आर्ट एंड आर्किटेक्चर मोर पॉपुलर। जरा आर्ट सी, द आर्ट हु बिलोंगड टू यूनिट वन
जो एच तक है इन्ना क है। ये देखो ध्यान नाल पढ़ना, थोड़ा सीखना पैना कि किमें एडजेक्टिव क्लॉज है। मैं थोड़ा ग्रामर का लैक्चर दिना है इस क्लास के अपने को इंस्टीट्यूट के। सो ये एच तक एडजेक्टिव क्लॉज है। द आर्ट हु बिलोंग टू यूनिट वन, सॉरी वन वन तक है, वन भी इंक्लूडेड है। एंड द आर्टिस्ट हु बिलोंग टू यूनिट वन, ऐसे ने आर्टिस्ट जेड़े यूनिट वन बिलोंग करते सी। फिर थोड़ा अगला सेंटेंस स्टार्ट होया, वॉन्टड टू मेक, वो कुछ बनाना चाहते सी, मेक मॉडर्न आर्ट एंड आर्किटेक्चर मोर पॉपुलर। जो मॉडर्न आर्ट से आर्किटेक्चर से उन्होंने ज़्यादा पॉपुलर बनाना चाहते सी। मोरेज कैरियर्स एज एन आर्ट आर्टिस्ट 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 द कैरियर मांगोदा की सी। मोरेज एग्जीबिशन एट द लेस्टेस्टर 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 गैलरीज इज क्रिटिसाइज्ड बाय द प्रेस। यानी कि मोरेज जी एग्जीबिशन सी, मोरेज एग्जीबिशन सी किसी गैलरी के विच, वो क्रिटिसाइज क्रिटिसाइज उन्हें निंदा करनी, उन्होंने निंदा कराया गया सी बाय द प्रेस 1930s के विच, 1930s के विच। मोरे इज अर्ज टू ऑफर हिज, जो मोरे से उन्होंने रिक्वेस्ट करेगी, अर्ज अर्ज होंगे किसी को यानी कि रिक्वेस्ट करनी है, बहुत जोर देकर रिक्वेस्ट करनी है। मोरे इज अर्ज टू ऑफर हिज ऑफर होंगे देना भेंट करना हिज डैश एंड लीव द रॉयल कॉलेज, तो कॉलेज में छोड़ने के लिए कहा गया। नेक्स्ट इज मोरे टर्न्स टू ड्राइंग बिकॉज डैश फॉर स्कल्पचर आर नॉट रेडली अवेलेबल। मोरे टर्न्स टू ड्राइंग यानी कि जो मोरे सी टर्न्स टू ड्राइंग मतलब ड्राइंग वालू अपना शिफ्ट हो गया, उन्हें अपना इंट्रस्ट ड्राइंग दे क्रिएट कर लिया। बिकॉज क्यों, डैश फॉर स्कल्पचर आर नॉट रेडली, रेडली होंगे ईजली, रेडली का मतलब होंगे ईजली, उन्होंने टास्क टू यूज़ कर सकते हो क्योंकि डैश कोई चीज़ सी जी रेडली अवेलेबल नहीं सी हैगी। वाइल विजिटिंग हिज बैड होम टाउन, जो अपना होम टाउन विजिट कर रहे थे, मोरे डज सम ड्राइंग्स ऑफ, तो मोरे ने कुछ ड्राइंग बनाई किसी चीज़ दी। मोरे इज इंप्लॉयड टू प्रोड्यूस अ स्कल्पचर ऑफ, जरा मोरे से उन्होंने इंप्लॉय किया गया, नौकरी से रखा गया, इज इंप्लॉयड पैसिव लिखा गया है, मोरे इज इंप्लॉयड मोरे नौकरी से रखा गया किसी द्वारा टू प्रोड्यूस अ स्कल्पचर ऑफ, किसी चीज़ का स्कल्पचर बनानी सी उन्होंने नौकरी से रखा गया। डैश स्टार्ट टू बाय मोरेज वर्क, किस कोई बंदे सी या कोई चीज़ सी जिन्होंने मोरे का यानी कि वर्क स्टार्ट करे, डैश स्टार्ट टू बाय मोरेज वर्क, तो मोरे का वर्क किसी ने देना स्टार्ट कर। मोरेज इनक्रीज्ड, इतने का अपोस्ट्रोफी तो बहुत अच्छा रोल, अपोस्ट्रोफी नहीं समझना बहुत जरूरी है। मोरेज इनक्रीज्ड, मोरे की कोई चीज़ इनक्रीज हुई है, अपोस्ट्रोफी का जो थोड़ा मीनिंग नहीं पता तो तुम रिसर्च करो, बहुत कम आनी चीज़ हैगी। मोरेज डैश इज इनक्रीज्ड मेक्स इट पॉसीबल फॉर हिम टू मोर एम्बिशियस स्कल्पचर, ये जी जी चीज़ वो इनक्रीज हुई से उन्होंने पॉसीबल करता, मेक हिम पॉसीबल फॉर हिम टू डू मोर एम्बिशियस स्कल्पचर। एम्बिशियस होंगे बहुत ही ज़्यादा, जो बड़े प्रोजेक्ट होना कर सकता से। लास्ट इज मोरेज सीरीज ऑफ बोन ब्रोंज फिगर्स, फिगर होंगे स्टैचूज, मार्क अ फर्दर चेंज इन हिज स्टाइल, जो मोरेज दिन के ब्रोंज दिगर सी वो फर्दर वह स्टाइल उन्होंने चेंज कर दिता है। सो दैट्स ऑल फॉर दीज क्वेश्चन। सो हूँ तुम ये यानी कि क्वेश्चनों के आंसर लभ सकते हो, तो लभ के देखो कि तुम की नव लर्न करेगा तो कि स्कोर आना है। वैसे तो मैं कोई उम्मीद नहीं किस वीडियो के एंड तक कोई बंदा पहुँचूगा, एक घंटे की वीडियो हैगी, फिर भी जो तुम अद तक पहुँचते हो तो बहुत वही गल हैगी मेरे लिए।